दोस्तों आपको ना आज एक अच्छा सा टिप देती हूँ, हेल्दी टिप। अगर मान लीजिए आपको किसी को खांसी वगैरह हो और जा ना रही हो, आप बहुत परेशान हो गए हो, तो क्या करो, अमरूद आज के टाइम में बहुत आए हुए हैं ना, ठंड में तो वैसे भी आते हैं। आप अमरूद लो और उसको गैस पे ना इसे सेक लो, ठीक है। और अगर आपके घर में कोई आग वगैरह जलाता हो, या तो उस आग में रख दो, उसमें ज़्यादा बेनिफिट मिलता है अकॉर्डिंग टू गैस पे गर्म करने में। तो इससे क्या होगा ना, ये आपकी खांसी को बड़ा अच्छे से ठीक करेगी। मेरे को बहुत ज़्यादा कफ था, आप यकीन मानोगे, मैंने 2 से 3 दिन अमरूद खाया है ऐसे ही सेक सेक के, और ये ना बड़ा सॉफ्ट सा हो जाता है। ये बहुत अच्छा है, आप भी करके देखना अगर आपको खांसी है तो, ठीक है।